क्या आपके भी किचन में ऐसे लिफाफे और पॉलिथीन ऐसे बिखरे रहते हैं? तो मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक अच्छा सा बढ़िया सा मीशो से प्रोडक्ट। ये है पॉलिथीन होल्डर। हम इसमें आराम से पॉलिथीन डाल के ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। इजी टू यूज है। आप इसे अपने किचन में आराम से ऐसे हैंग कर सकते हैं और इसमें से आराम से पॉलिथीन भी निकाल सकते हैं। इसका यूज करना बहुत ही आसान है और ये आपके किचन में बहुत सुंदर लगने वाला है। खरीदने के लिए कमेंट में लिंक टाइप करें, मैं आपको इसका लिंक भेज दूंगी।